गाना बजाओ। रोहित, तूने आज शिव जी का दर्शन किया है? हाँ रोहित, तूने तो बोल रहे थे कि मैं शिव जी का दर्शन नहीं किया हूँ और हम लोग के सामने तुम लंबा फेंकते हो। तुम लोग तो आंख में ले लेते, घंटा तुम लोग को दिखता। ये रोहित, चल बॉल वापस कर। ये क्या बॉल वापस करेगा? साला कभी तो ये नहाता भी नहीं है। ये देखो शिव जी का शक्ति, ये देखो शिव जी का कैसा शक्ति। तेरे में बहुत शिव जी का शक्ति आ गया है। ए छोटू जाता रे। अरे बेटा, ओए, तेरे में तो शिव जी का शक्ति आ गया यार, सच में यार। ये देखो शिव जी का शक्ति। हाँ यार, तुम लोग शिव जी का दर्शन नहीं किया है, अगली बार से दर्शन करके आना, फिर जम का मुकाबला होगा। मेरे प्यारे भक्तों, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मनोविनोदमद्भुतं बिभर्तु भूत